प्रिय दोस्तों, हैवेल्स ने न्यू लॉन्च कर चुका है एक्वा प्लस ब्लैक 1.2 लीटर 1500 वाट की कैटल। आज इसी की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, तो मेरे साथ इस वीडियो में आप बने रहिए। तो ये देखिए हैवेल्स की एक्वा प्लस कैटल, स्टेनलेस स्टील की स्पाउट, ऑन एंड ऑफ स्विच विथ लाइट इंडिकेटर, इंटीग्रेटेड स्टेनलेस स्टील फिल्टर, और नीचे में देखिए इसकी कैपेसिटी जो है 1.2 लीटर 1500 वाट, 304 स्टेनलेस स्टील की इंटीरियर विथ नो प्लास्टिक, एनर्जी सेविंग कूल टच आउटर बॉडी। और इसके डिटेल्स वगैरह देखिए इसमें दिया गया है। इसकी मॉडल एक्वा प्लस ब्लैक, इसके साथ एक मैन यूनिट, एक डिटेचेबल बैस और एक इंडक्शन मैनुअल 1500 वाट की। इसकी एमआरपी 2995 रुपीज़। नीचे में इसकी टोल फ्री कस्टमर केयर की डिटेल्स और होम सर्विस आपको विदिन 24 आवर्स के अंदर मिल जाएंगी। तो इसका भी हम बाहर कर लेते हैं। ये देखिए इसकी बॉक्स से हम बाहर कर रहे हैं। ये देखिए हैवेल्स की ब्लैक कलर में बहुत ही अच्छा नाइस लुक के साथ एक कैटल जो एक्वा प्लस, मेरे हाथ में आप जो देख रहे हैं यही कैटल है एक्वा प्लस। ऊपर में एक पुश बॉटम, जो इजीली आप इस बॉटम को आप एक बार प्रेस करते हैं तो ऊपर के लीड खुल ओपन हो जाता है। और अंदर कंप्लीटली स्टेनलेस स्टील की, जो भी कोई आप लिक्विड रखते हैं स्टेनलेस स्टील की होने से कोई भी सेहत में आपका हानिकारक नहीं रहेगा। और नीचे में देखिए डिटेचेबल बैस, ये सेफ्टी के लिए बहुत ही बेस्ट है। जो कैटल आपका नीचे में पावर रहता है और ये ऊपर जैसे आप इसको उठा लेंगे तो ये आपका पावर से डिस्कनेक्ट हो जाएगा। अभी हम आपको करके भी दिखाएंगे। तो ये देखिए इसके साथ आपको 6 एम्पेयर की 3 पिन प्लग आपको मिल जाएंगी। अभी हम पावर से कनेक्ट कर रहे हैं और इसको आपको ऑन करके भी दिखाएंगे। तो ये देखिए इसको आप इजीली कहीं से भी ऊपर से आप इसको रख दीजिए और ये पावर से कनेक्ट हो गया। और ये नीचे से आप बॉटम को आप ऑन करते हैं तो आपका ये कैटल ऑन हो जाता है। ये ऑन ऑफ की ऑटोमेटिक ऑन ऑफ का भी सिस्टम इसमें दिया गया है। तो इसके बाद आप कैटल को ऊपर करते हैं तो पावर से आपका पावर से डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो सेफ्टी के लिए बहुत ही अच्छा है। और साथ में आपको एक ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल जा रहा है। 2 इयर्स की वारंटी कार्ड भी इसी के साथ इनबिल्ट है। तो ये आप लेने के बाद इसको पढ़ सकते हैं। और हम अभी इसको अमेजोन साइड में करंट जो प्राइस पड़ रहा है वो हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये देखिए इसकी एक्वा प्लस मॉडल 2099 रुपीज़ की एमआरपी, जो 50% डिस्काउंट के साथ आपको 1500 रुपये तक आपको मिल जा रहा है। और नीचे में इसकी डिटेल्स वगैरह दिया गया है। देखिए इसकी डिटेल, ऑटो स्टार्ट ऑफ फंक्शन, इंटीग्रेटेड स्टेनलेस स्टील की फिल्टर, 304 स्टेनलेस स्टील की इंटीरियर बॉडी, नो प्लास्टिक। तो इस प्रोडक्ट को आप ले सकते हैं। हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।